सोचो अगर आपका बाइक तब तक स्टार्ट ही ना हो जब तक आप हेलमेट ना पहने। ये सिंपल आइडिया हज़ारों लोगों की जान बचा सकता है। वेलकम है एक ऐसे साइंस प्रोजेक्ट में जो रोड सेफ्टी को बदलने जा रहा है। हर साल इंडिया में 1.5 लाख से ज़्यादा लोग रोड एक्सीडेंट में अपनी जान गंवा देते हैं। बहुत बड़ा रीज़न होता है हेलमेट ना पहनना। रूल्स होने के बावजूद भी लोग इग्नोर कर देते हैं। लेकिन अगर टेक्नोलॉजी से हम उन्हें मजबूर कर दें हेलमेट पहनने के लिए, सोल्यूशन है स्मार्ट हेलमेट सिस्टम। इस हेलमेट में एक सेंसर लगा है। जब राइडर हेलमेट पहनता है तो हेलमेट के अंदर लगा प्रेशर सेंसर या पुश बटन दब जाता है। ये सेंसर आर्डिनो बोर्ड को सिग्नल भेजता है कि हेलमेट पहना गया है। अगर हेलमेट पहना है, सर्किट कंप्लीट हो जाता है। रिले मॉडल बाइक का इग्निशन ऑन करता है। अगर हेलमेट नहीं पहना है, सर्किट ओपन रहता है, बाइक स्टार्ट नहीं होती। यह है सर्किट डायग्राम स्मार्ट हेलमेट सिस्टम का। हेलमेट में टिल्ट या मोशन सेंसर लगा होता है। अगर बाइक एक्सीडेंट या राइडर का गिरना डिटेक्ट होता है तो बजर बजता है, एलईडी लाइट ब्लिंक होती है। ये पूरा सिस्टम बैटरी से चलता है। इस प्रोजेक्ट के लिए हमें चाहिए एक हेलमेट, पुश बटन सेंसर या प्रेशर सेंसर, वायर एंड बैटरीज, रिले मॉडल, एडवांस वर्जन के लिए आर्डिनो बोर्ड, बजर और एलईडी। ये सिस्टम रियल बाइक में इंस्टॉल किया जा सकता है। सेफ्टी प्रमोट करता है और कॉस्ट भी कम है। स्कूल एग्जीबिशन या इंस्पायर अवार्ड के लिए एक परफेक्ट साइंस इनोवेशन बन सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो।